तो आज मैंने लाया था LG का फ्रिज जो कि था 3 स्टार। ये मेरे को मिला था 16,500 रुपये में। उसकी मम्मी ने अभी भी पूजा की थी, बट इसको लगाने के लिए जगह में जिस जगह बोर्ड था उधर रखना था और जिधर बोर्ड था उधर नहीं रखना था। तो मैं गया मार्केट में जल्दी से वो पावर बोर्ड लाने और कुछ वायर लाने, तो ये मैंने ले ली फटाक से। अब मैं चल रहा हूँ इसको वापस से। ये भी मैंने बोर्ड भी तैयार कर लिए, अब इसकी मैं फिटिंग करूँगा। ये देख ही रहोगे वायर कितनी बड़ी है। तो मैं इसकी जल्दी से फिटिंग कर देता हूँ दीवार पे, फिर ताकि आज मेरे को चला के रखना है। ये रही ड्रिल। अब मैं ड्रिल में इसको यहाँ पे फिक्स करूँगा, इस यहाँ पे बोर्ड पे। तो ये मैंने फिक्स कर दिया वायर, देख ही रहे होंगे। तो ये मैंने कनेक्शन भी कर दिया, फ्रिज भी ऑन कर दिया और देख ही रहे होंगे ये मेरा फ्रिज ऑन हो चुका है।